यस सर। यस सर, मुजफ्फरपुर इज अ डिस्ट्रिक्ट इन बिहार विच वॉज अर्लियर अ पार्ट ऑफ वैशाली, अ लार्जर डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरपुर विच हैज़ बीन बाइफर्केटेड इन 1875 और क्रिएटेड स्पेशली बाई अ मुजफ्फर खान, ही वॉज अ तहसीलदार ऑफ मुजफ्फरपुर एंड इट इज़ फेमस फॉर लीची, लीची इज वेरी फेमस एंड इट्स शाही लीची हैज़ गॉट जी आई टैग ऑल्सो एंड एम्ब्रॉयडरी इज कॉल्ड सुजनी एम्ब्रॉयडरी, इट हैज़ ऑल्सो गॉट जी आई टैग विच इज ऑफ मुजफ्फरपुर। इट इज़ द स्मार्ट सिटी, वन ऑफ द स्मार्ट सिटी विच हैज़ कम अंडर, इट इज़ नेबरिंग टू द डिस्ट्रिक्ट ऑफ शिवहर सीतामढ़ी, सीतामढ़ी इज द बर्थ प्लेस ऑफ गॉड सीता एंड रिसेंटली वी हैव सीन एन अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट दैट इज एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम विच हैपन लास्ट ईयर इन विच अराउंड 200 किड्स गॉट डैड। सर, जी आई टैग इज बेसिकली अ जियोग्राफिकल इंडिकेशन, इट इज़ आइदर अ प्रोड्यूस्ड मटेरियल विच इज आइदर नेचुरली और विच इज मैन्युफैक्चर्ड एंड विच हैज सम इम्पोर्टेंस ऑफ द जियोग्राफिकल लोकेशन और जियोग्राफिकल लोकेशन दैट गिव्स इट अ सम स्पेशल टेस्ट और सम स्पेशल क्वालिटी एंड इट इज़ बेसिकली प्रोवाइडेड बाई अ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गनाइजेशन इंस्टीट्यूट दैट ट्रेड रिलेटेड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज ट्रिप्स। सो इट गिव्स एन अपॉर्चुनिटी टू क्रिएट एन एम्प्लॉयमेंट एंड क्रिएट एन इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी फॉर बाई प्रोवाइडिंग अ जी आई टैग। सर, बिहार हैज वेरियस प्रॉब्लम्स इशूज, हाउएवर इट हैज डन काफ़ी बढ़िया काम किया है इन्होंने पिछले कुछ सालों में। द मेजर इशू इज सर, unemployment is one of the largest issue. Currently the data has produced that Bihar has the highest number of unemployed and it has a 58% youth population, which is also the highest among all the states of India. Second problem is the infrastructure, both physical infrastructure as well as the social infrastructure. Physical infrastructure means the roads, railway connectivities and the other, like if we go for the social infrastructure, like it has issues in health, education, skill training, these are the sectors, sir, which are the infrastructure. If you see others, sir, there is a law and order issue which is also there in the Bihar. Fourth one is, sir, the agriculture. Around 80% of the population of Bihar is agri-dependent. However, it contributes only around 17-18% to its state GDP. So it is a highly over-employed. They just basically sustain their life by depending on the agriculture. So there is need for providing for agroforestry industry. That's the one of the issues, sir. And there is also a perception issue is also there. That is why we have seen very few service sector or other market or manufacturing sector getting developed there. However, in the recent period, we have seen that the state GDP is the highest among all the states. It is growing at around 15%, 13% in the last 5 to 4 years. Recently, a famous leader from Bihar passed away. Yes, sir. Sir, he was a late Sri Ram Vilas Paswan. Can you tell me about him? Sir, he was a 9-time Lok Sabha MP and he was also got elected into Raj Sabha 2 times and this last year he was incumbent in second term as a Lok Sabha and he was a union minister for the food processing industry. Sir, he was actually a leader of the student protest during the JP Andolan in the Bihar. And he has been the minister in the union government from last 3 decades around. And he has worked for the upliftment of the backward community especially. And also he has worked for the welfare or the social development of the state. Okay, one more leader from Bihar recently passed away, was Raghuvan Prasad. Sorry, sir? Raghuvan. Yes, sir, yes, sir. Can you tell me about him? Sir, he was also a very popular leader and the mass leader. He was from basically a political party called Rashtriya Janata Dal. He was also union minister in the central government now from during the Congress, during the last previous government, sir. And he was he has worked also for the welfare of the backward community like the Yadavs and others also. They are not only Yadavs and other communities also, sir. भारतीय
यस सर, सर एम जी नरेगा जब इसमें इम्प्लीमेंट हुआ था तो उनका सर की रोल था एम जी नरेगा को इम्प्लीमेंट करने में, ही वॉज देन द मिनिस्टर आज फार एज आई कैन रिमेम्बर इट। यस सर, सर ही शुड बी मस्ट बी रजिस्टर्ड विद इन द स्टेट सॉरी द लोकल इलेक्टोरल रोल में उनका नाम होना चाहिए। फिर सर वो अनएम्प्लॉयड होने चाहिए एंड दे शुड बी विलिंग टू डू वर्क। ठीक है, 100 डेज सर उनको वर्क मिलता है। सर दिस इज व्हाट आई कैन रिमेम्बर राइट नाउ। यस सर, बस सर ज़्यादा तो नहीं सर, बस मैंने हेडलाइंस देखे हैं। सर हेडलाइंस में तो सर फर्स्ट थी कि सर चाइना ने अभी इंडिया के साथ डायलॉग किया तो उन्होंने कहा है कि हम फर्दर आगे मूव करने के लिए सबसे पहले उन्होंने प्रीकर्सर और एक कंडीशन रखा है कि आप चुसुल वैली से वापस जाइए तभी हम कुछ बात आगे बढ़ाएंगे। सेकेंड थी सर कि जो थाईलैंड में जस्ट वहाँ पर एक इमरजेंसी लागू की है बैंकॉक सिटी में और अदर सिटीज़ में, उसके बारे में थी सर कि उसके क्या इशू क्या कंडीशन हैं। एंड सर हैदराबाद में सर काफ़ी ज़्यादा हैवी रेनफॉल हुआ है अभी कुछ रिसेंटली न्यूज में था कि जो इंडिया में गर्ल्स की जो शादी की एज है उसको रिवाइज करेंगे। यस सर, यस सर, सॉरी यस सर, उससे क्या फर्क पड़ेगा? यस सर, आवर प्राइम मिनिस्टर हैज़ अनाउंस फ्रॉम ऑन द इंडिपेंडेंस डे दैट द एज फॉर द गर्ल्स शुड बी इंक्रीज टू 21 ईयर ऑन पार विद द बॉयज और द मेन्स। सर इसके बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं सर, बहुत सारे एंगल्स हैं, इसमें बेहतर हो सकता है कि सर बेसिकली देखा गया कि इन द रूरल एरिया इन द अर्बन एरियाज ऑल्सो कि गर्ल्स गेटिंग मैरिड एट द 18 ईयर्स ऑफ एज। सो जो एक प्रेगनेंसी जो अर्ली एज प्रेगनेंसी होती है सर तो एक हेल्थ पे काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है बोथ मदर पे भी और एक चाइल्ड पे भी। तो इन्फेंट मॉर्टिलिटी रेट और मदर मॉर्टिलिटी रेट दोनों में सर डिक्रीज मिलेगी। सेकेंड सर हम एज इम्प्रूव करेंगे तो सर एक फर्दर ऑप्शन होता है गर्ल्स के लिए कि वो एजुकेशन को परस्यू कर सकती है फर्दर सर। एंड वुमेन एम्पावरमेंट इज वन ऑफ द की इशू एंड की थिंग दैट वी हैव टू वर्क ऑन। दीज आर द थिंग्स सर। एक सोशल परसेप्शन भी चेंज करना कि एक एज गैप होना चाहिए लड़कों और लड़कियाँ लड़कियाँ में शादी के दौरान, इस ये कोई सर कोई एक साइंटिफिक एविडेंस नहीं है। सो एक पेरिटी लाने के लिए जेंडर पेरिटी सर। आपकी हॉबी क्या है? सर फोटोग्राफी एंड स्पेशली वेडिंग फोटोग्राफी सर। व्हाट इज DSLR? यस सर, DSLR इज अ फुल सर इज अ कैमरा, इट्स फुल फॉर्म इज डिजिटल सिंगल लेंस रिफ्लेक्स कैमरा। यस सर, सर CRPF का मोटो सॉरी सर एग्जैक्टली आई डोंट रिमेम्बर इट। यस सर, यस सर, सर सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर के बाद सर एक पार्लियामेंट्री कमेटी बिठाई गई थी कि जो OBC में जो अपर जो सेक्शन है जिनको रिजर्वेशन जो एक इकोनॉमिकली फॉरवर्ड है उन्हें रिजर्वेशन की प्रोविज़न ना दिया जाए। तो सर एक टाइम टू टाइम इसको रिवाइज किया जाता है। सबसे पहले 2.5 लाख था कि जिनकी एनुअल इनकम 2.5 लाख से ऊपर है वो नॉन क्रिमिनल आएंगे, मीन्स दे विल नॉट गेट द बेनिफिट ऑफ द OBC रिजर्वेशन। और करेंटली 8 लाख एनुअल इनकम है और अदर क्राइटेरियाज को भी सर देखते हुए ये डिफरेंसेस किए जाते हैं। यस सर, सर नॉन क्रिमिनल। यस सर, सर यस सर, सर द सर OBC का जो सर क्राइटेरिया है ऑफिशियल मेमोरेंडम गवर्नमेंट का DOPT का, उसमें सर ये क्राइटेरिया है कि जो आप कौन से मदर और फादर कौन से ग्रुप में हैं। अगर वो ग्रुप सी में है तो सर वो सैलरी मैंट और डजेंट मैटर कि कितनी सैलरी है, और साथ में फिर अदर कंडीशन मैटर करती है कि आपके पास लैंड कितना है और जो प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ है उससे एनुअल इनकम कितना आ रहा है। तो सर उस केस में हमारे पास वो 30 लाख का क्राइटेरिया है, 30 लाख वो सर नहीं है, उससे काफ़ी। और यस सर, यस सर, सर अराउंड द 2000 द ईयर ऑफ 2001-2002 द डिमांड फॉर द न्यू इंडस्ट्रीज वर कमिंग अप इन द मार्केट। सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लगा कि हमें अब न्यू टेक्निकल जो इस टेक्निकल और टेक्नोलॉजिकल बैकग्राउंड के हमें प्रोफेशनल्स चाहिए क्रिएट करने के लिए फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री।
आईआईटी को जो सर ऑलरेडी इस्टेब्लिश थे उनको सर फिर से नया आईआईटी बनाने में इंफ्रास्ट्रक्चर कोस्ट और एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को रन करने में काफ़ी ज़्यादा पैसे खर्च होते थे। तो गवर्नमेंट ने सोचा, पार्लियामेंट्री कमेटी की रिकमेंडेशन थी कि जो ऑलरेडी इस्टेब्लिश रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेजेज हैं उनको हम आईआईटी में कन्वर्ट कर देते हैं और उनको हम एनआईटी में कन्वर्ट सॉरी उनको एनआईटी में कन्वर्ट कर देते हैं थ्रू एन एक्ट ऑफ द पार्लियामेंट, दैट इज़ एनआईटी एक्ट 2007। तो सर वो एक जो इंडस्ट्रियल रिक्वायरमेंट थी उसको फुलफिल करने के लिए सर एनआईटी को इस्टेब्लिश किया गया। यस सर, यस सर, अनफॉर्चुनेटली यस सर, यस सर। सिमिलरिटी सर जस्ट लाइक आई एम ऑल्सो हाईली मोटिवेटेड टू सर्व बट इन द राइट डायरेक्शन एंड ही वॉज ऑल्सो हाईली मोटिवेटेड बट इन द रॉन्ग डायरेक्शन। सॉरी सर, निकल गया सर। यस सर, निकल इज यूज इन फ्यूल ऑल्सो। यस सर, सो इट इन्हांसेज इट माइट सर, आई डोंट नो एग्जैक्टली सर, आई डोंट नो एग्जैक्टली सर। ऑफ वॉज प्रिंसिपल सर, यू हैव रेड इट अबाउट इन केमिस्ट्री बट करंटली सर आई एम अनेबल टू रिकॉल इट सर। ऑफ वॉज प्रिंसिपल सर, देर इज अ प्लैंक्स कॉन्स्टेंट के, दैट इज ई इज इक्वल टू एच सी बाय लैम्डा वेयर वी यूज द एनर्जी व्हेन द वेवलेंथ इन द लाइट। रिसेंट में नोबेल प्राइज, यस सर, कितने सेक्टर में कितने सब्जेक्ट में दिया जाता है नोबेल प्राइज? सर नेमली सर द फर्स्ट वन इज द जनरल इकोनॉमिक्स, द सेकंड वन इज द फिजियोलॉजी दैट इज द मेडिसिन, द केमिस्ट्री, फिजिक्स एंड लिटरेचर, एंड लिटरेचर दिस आर द फाइव एंड द पीस सिक्स। सर देर आर टू लेडीज, आई डोंट रिमेंबर हर नेम बट देर बोथ आर फ्रॉम जर्मनी विच आर वर्क ऑन द जीन एडिटिंग टूल एंड दे हैव डिस्कवर्ड अ मेथड हाउ टू आइडेंटिफाई द प्रॉब्लमेटिक एरिया एंड हाउ टू रिप्लेस इट विथ अ सिंथेटिक जीन्स सो दैट टू इरेडिकेट दैट प्रॉब्लम एंड दैट कैन बी प्रोग्राम सो दैट द एफिशियंसी इज 95% अराउंड सो यू रीड द जीन्स। ओके सर, आई एम अनअवेयर अबाउट इट सर, सॉरी सर। ओके ओके, थैंक यू सर। ओके थैंक यू। यस सर, आई विल ट्राई सर। श्री रविंद्रनाथ टैगोर, ही गॉट द नोबेल प्राइज फॉर इंग्लिश लिटरेचर फॉर गीतांजलि। डॉक्टर सी वी रमन, ही गॉट नोबेल प्राइज फॉर रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी। सर अभिजीत देव बनर्जी, लास्ट ईयर ही गॉट इकोनॉमिक्स, ही गॉट नोबेल प्राइज फॉर इकोनॉमिक्स ऑन पुअर इकोनॉमिक्स बेसिकली। श्री Amartya Sen, he has also got Nobel Prize for the economics for. And sir, sir, I that now I can. Yes sir. He is a male. I can't recall his name, but he has also got a Nobel Prize in chemistry. Yes sir. I can't recall his name, sir. Yes, sir. His name is around HB some. Sir, of Bihar, if language is divided, yes, sir. How many parts are divided? Sir, Bihar, mein sir, aise regional wise, dekhi to sir, to har ek district mein bhi language mein ek diversity hai, ek matlab differences hain, sir. हाँ सर, यस सर, वैसे
हाँ सर, जैसे एक मिथिला है सर, मिथिलांचल में हम उसको एक क्षेत्र में विभाजित कर सकते हैं भाषा के आधार पर सर। मगही है, मगही क्षेत्र को एक हम विभाजन कर सकते हैं। एक भोजपुरी होता है सर, सिंपल भोजपुरी। और बेसिकली सर ये एक तीन तीन लैंग्वेज जो मुझे अभी तक जो जहन में आ रही है, जिस पे हम सर एक जो मेजर लैंग्वेज है बिहार की, अंगिका भी है सर, बज्जी भी है, बज्जिका भी है, पर सर वो बहुत एक स्मॉल सेक्शन ऑफ डिस्ट्रिक्ट कह सकते हैं सर, जहाँ पे उसकी यूज हो जाती है एकदम स्ट्रिक्टली। सर हमारा सर भोजपुरी और मगही एक प्रकार से मिक्स है सर मुजफ्फरपुर में सर। भोजपुरी को कई बार बात होती है कि उसको आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया। यस सर। क्या रीजन है कि वहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है भोजपुरी? यस सर, सर आठवीं अनुसूची में सर शामिल करने के लिए कुछ क्राइटेरियाज हैं कि उनकी एक एक हिस्ट्री होनी चाहिए, जिसमें उन्हें कुछ लिटरेचर होने चाहिए। हालांकि सर भोजपुरी में हैं जैसे भिखारी ठाकुर लोग जैसे बहुत ही महान लोग हुए हैं जिन्होंने भोजपुरी को काफ़ी आगे ले जाए हैं, बट सर अभी सर भोजपुरी में जहाँ तक मुझे लगता है कि सर उतनी ज़्यादा लिटरेचर बहुत ज़्यादा रिच नहीं हो पाई है, जैसे मैथिली हो गई जिनको एक 8th शेड्यूल में इंक्लूड किया गया है। ये एक चैलेंजेज है सर। और भोजपुरी एज अ कॉमन लैंग्वेज जो एक वो होनी चाहिए, वो सर एक काफ़ी स्मॉल सेक्शन में है, जैसे एकदम काफ़ी डिफरेंसेज हैं इसलिए सर। आपने केमिकल इंजीनियरिंग रायपुर से किया? यस सर। इनर लाइन परमिट? यस सर। क्या सर इनर लाइन परमिट? एक एरिया होता है सर जो वहाँ पे जहाँ पे ट्राइबल्स पॉपुलेशन रहती हैं बेसिकली, उनको सिक्योर करने के लिए फ्रॉम द आउट फॉर इनक्रोचमेंट और आउटसाइड आउटवर्ड इंटरफेरेंस उनके लैंग्वेज कल्चर सिविलाइजेशन में एक इनर लाइन परमिट का प्रोविज़न है कि आपको अंदर जाने के लिए परमिशन लेना होगा तभी आप जा सकते हैं, जो कि हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में स्पेशली इम्प्लीमेंटेड है सर। द्रविड़ शैली और नागर शैली में क्या डिफरेंस है? सॉरी सर, आई डोंट नो। नागर सर बेसिक सॉरी कैन आई से सी सर? सर बेसिकली सर दीज आर द सर टाइप्स ऑफ द टेम्पल्स, द टेम्पल स्ट्रक्चर द्रविड़न एंड द नागर स्टाइल। Nagar style we see in the northern part of the India and Dravidian we see in the southern part of the India. And there is a difference in the structure, like the Nagar is like a triangular and the triangular the top, while in the Dravidian we see some cylindrical and hexagonal shapes. Like sir, this is your friend. Mahabalipuram bhi news mein tha? Yes sir. महाबलीपुरम से न्यूज में था कि सर 2015 में सर चाइना के प्रेसिडेंट जी जिनपिंग और श्री नरेंद्र मोदी ने वहाँ पे इनफॉर्मल एक मीटिंग हुई थी सर चेन्नई महाबलीपुरम में। अम्ब्रेला मूवमेंट हांगकांग? यस सर। यस सर, लास्ट ईयर हांगकांग में सर जो चाइना की जो एक कुछ पॉलिसीज थी, जो रूल्स थे उसके अगेंस्ट में प्रोटेस्ट हुआ था हांगकांग में सर, और उसी को सर हांगकांग अम्ब्रेला प्रोटेस्ट कहे जाते हैं सर। तो बेसिकली सर वहाँ पे शुड आई एक्सप्लेन व्हाट आर द रीजंस? सर वहाँ पे थे कि सर जो वहाँ पे जो एक पॉलिसी थी हांगकांग को सर, जो यूके के अंड के लिया गया था चाइना के द्वारा जो दिया गया था, उसमें थे कि जो हांगकांग के लोग होंगे उनको एक डेमोक्रेटिक राइट्स होंगे, बट चाइना के पॉलिसी के दौरान उसको हनन किया जा रहा था। और साथ में एक ऐसी पॉलिसी थी कि वहाँ पे कोई भी क्राइम होता है तो चाइनीज गवर्नमेंट के द्वारा उसको एक्सट्राडिट किया जा सकता है, उनको पनिश किया जा सकता है। एंड अगेंस्ट दिस देयर वर प्रोटेस्ट बाय द पीपल्स against these rules and the regulation, the new legislation. RESET 2B, ये किस प्रकार का सैटेलाइट? Sorry sir, recently? RESET 2B. I have not read about it. चंद्रयान 2 के बारे में? Yes sir. सर चंद्रयान 2 सर इंडिया का सर इसरो का एक स्पेस मिशन है मून पर ले जाने के लिए सर, ताकि हम वहाँ के सॉयल को, वहाँ के एटमोसफेयर को स्टडी कर सकें, वहाँ पे हम एक्सप्लॉयट कर सकें, नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में जान सकें। ये सर है सर, और इंडिया का काफ़ी, और इंडिया ना सर म्यूजियम वाशिंगटन डीसी अभी न्यूज़ में रहा था, मतलब 6 महीने पहले। ओके, तो जानते हैं इसके बारे में, म्यूजियम वाशिंगटन डीसी? नो सर। सर आइकन उपग्रह? सॉरी सर, आइकन उपग्रह? नो सर। सर न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में कुछ बताना चाहोगे? यस सर, न्यू एजुकेशन पॉलिसी सर रिसेंटली अनाउंस किया गया है MHRD, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया MHRD के द्वारा सर। ये काफ़ी ज़्यादा सर एस्पिरेशनल है, इसमें काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें प्रोविजन्स हैं।
एजुकेशन के सिस्टम में काफ़ी जो कमियां थी उनको सही करने की कोशिश की जा रही है कि हमें टीचिंग में कैसे इम्प्रूव किया जाए, टीचिंग में प्लस लर्निंग को जो क्लासिफाई किया गया 3+5+3+5+3+3+5+3 उसमें है, ताकि हमें प्रॉपर सिस्टमेटिक वे से एजुकेशन प्रोवाइड कर सकें। फिर था कि सर फॉरेन इंस्टीट्यूट्स को अलाउ किया जाएगा इंडिया में आने के लिए, ओपन करने के लिए, इससे हमारी रैंकिंग भी इम्प्रूव होगी और बच्चों और अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी, अदरवाइज एमएस करने बाहर जाना पड़ता है सर, क्वालिटी एजुकेशन ये है। अदरवाइज सर की फंडिंग और उसके प्रोविजंस के लिए नई कमी से HECI का इंस्टीट्यूट किया गया है, ताकि फंडिंग ईजिली हो पाए, करिकुलम के लिए इंडिपेंडेंसी है, इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस की सर कंसेप्ट लाया गया है कि उनको हमें ऑटोनोमस प्रोवाइड करेंगे प्राइवेट इंस्टीट्यूशन को भी, ताकि अपने करिकुलम फीस और अदर चीज़ों को खुद से डिसाइड कर पाएँ, ताकि बेटर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, हायर एजुकेशन भी आ पाए। और सर रिसर्च को हमें रिसर्च और एकेडमिया और जो इंडस्ट्री है उनको सिंक कर पाएँ, ताकि सर एक हमारा जो ऑब्जेक्टिव होता है एजुकेशन का कि एक नेशनल इंटरेस्ट डेवलपमेंट हो, उस सेक्टर में काम कर सकें। ये सर कि ऐसे किया गया कि सर जैसे कि आप सब्जेक्ट चेंज कर सकते हैं ग्रेजुएशन में, तो सर आप जैसे आर्ट्स में भी बहुत लोगों को इंटरेस्ट होता है, ऐसा कहा जाता है कि सर जो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स होते हैं दे डोंट स्टडी मच अबाउट द एथिक्स एंड द आर्ट्स, सो दे आर मच अबाउट द साइंस एंड टेक्नोलॉजी। सो एक अपॉर्चुनिटी है कि कॉलेज में भी आप वो पढ़ सकते हो उस फील्ड को, एथिक्स को, आर्ट्स को, अपनी सोसाइटी के बारे में, सोशियोलॉजी में, ताकि एक बेटर अंडरस्टैंडिंग हो पाए सोसाइटी के बारे में, इश्यूज को समझे, ताकि हम और अच्छे से पढ़ाई कर सकें उसी डायरेक्शन को, उसी डायरेक्शन में। आयुष्मान भारत के बारे में कुछ बताएंगे? यस सर, 2015 अराउंड 16 आयुष्मान भारत को लॉन्च किया गया था सर, कि सर वो हेल्थ और जो प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ सेक्टर है उनको बेहतर करने के लिए, उसमें सर एक इंश्योरेंस है कि पर फैमिली को अराउंड सर 5 लाख का इंश्योरेंस मिलेगा, कि वो कहीं भी इलाज कराते हैं एक कार्ड बनेगा तो उनको वो गवर्नमेंट इंश्योरेंस से पैसा रिटर्न कर देगी सर, इस सर का। इसमें सर अराउंड ऑलमोस्ट 60-70% पॉपुलेशन से अंडर कवर हो गए हैं, जो सर BPL में और जो पॉवर्टी, जो एक क्राइटेरिया है कि इस पॉवर्टी लाइन में आने चाहिए या इस इनकम ग्रुप में आने चाहिए, उनको सर ये बेनिफिट्स मिलता है सर, और इससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट भी हुई है सर। हेल्थ ओवरऑल हमारा सर हेल्थ बेहतर होगा तो सोसाइटी बेहतर होगी सर। और कुछ बताना चाहोगे आप किस चीज़ सर? जहाँ से आज मैंने पढ़कर आया हूँ। ओके, NIT तो हमने नहीं पूछा आपसे वहाँ से। ओके सर, जैसे सर मैंने कॉलेज के दौरान से मैंने वेडिंग फोटोग्राफी एज अ हॉबी परस्यू की थी, वेडिंग फोटोग्राफी सर मैंने सर अराउंड 3.5 ईयर से मैंने काम किया है, तो सर डैट इज़ माई इंटरेस्ट एरिया। यस सर, यस सर, सर एज ऑफ नाउ अभी तो बहुत कम हो गए हैं सर प्राइवेट आर्म्स ग्रुप, बट ड्यूरिंग द 1990s, 1995 और अर्ली 2000 ईयर सर जो कास्ट एक हेरार्की थी सर, तो जो कास्ट बेस्ड वैलेंस बहुत होता था, बहुत अपर कास्ट के द्वारा लोअर कास्ट के ऊपर, लोअर कास्ट के भी एक द्वारा अपर कास्ट के ऊपर सर, तो वो एक दूसरे को खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए वो लोग प्राइवेट मिलिशिया या आर्म्स ग्रुप को हायर करते थे, जैसे रणवीर सेना है सर, ये अपर कास्ट के द्वारा एक हायर किया गया है ताकि लोअर कास्ट को एक प्रकार से उसको डैमेज या वैलेंस कर उनको रोका जा सके, अपनी अपनी डोमिनेंस को बस प्रूव करने के लिए सर। सिमिलरली सर दैट इज द रीजन ऑल्सो कि वी हैव सीन MCC द माओइस्ट कम्युनिटी सेंटर राइज रोज इन द बिहार इन दोज रीजन्स, कि दे आर फ्रॉम द लोअर स्ट्रेटा ऑफ द सोसाइटी, जो कि अपर कास्ट के डोमिनेंस के अगेंस्ट फाइट करने के लिए उन्होंने एक सर आर्म्स उठा लिया था, लॉ एंड ऑर्डर को हाथ में लिया। थैंक यू सर।